एक फकीर ने, एक संत ने एक दिन एक कुत्ते से पूछा, एक संत ने एक दिन एक कुत्ते से पूछा, एक कुत्ते तू है तो बहुत वफादार, मगर तुझ में 3 कमियां हैं। बोले सरकार कौन कौन सी कमियां हैं, बताओ तो सही। संत बोले कुत्ते, सबसे पहली कमी कि तू हमेशा लघु शंका दीवाल पर करता है। दूसरी कमी कि तू रात को भौंक भौंक करके लोगों की नींद हराम करता है। और तीसरी, तू भिखारी को देख करके बिना बात ही भौंकता है। तब संत ने कहा, तब कुत्ते ने कहा, हे महाराज ध्यान देना, मैं लोगों पर क्यों भूखता हूं, रात को लोगों की नींद क्यों हराम करता हूं। कुत्ता कहता है संत जी ध्यान पूर्वक सुनो, मैं धरती पर लघु शंका इसलिए नहीं करता कि शायद उस जगह पर बैठकर किसी भगवान के भक्त ने परमात्मा का भजन किया हो। दूसरा, मैं रात को भौंक भौंक कर लोगों की नींदें इसलिए हराम करता हूं, ये नादानो, रात को इसलिए भौंकता हूं कि ये गुनाहगार इंसान, ये नादान इंसान, तू गफलत की हराम की नींद में मत सो, तू गफलत की हराम की नींद में क्यों सोया हुआ है, उठ जाग, उस परम पिता परमात्मा का चिंतन कर, मनन कर। और भिखारी को देख करके इसलिए भौंकता हूं, ए भिखारी तू संसार से क्यों मांगता है, लोगों से क्यों मांगता है, अरे उस परम पिता परमात्मा से मांग जिसके पास मांगने वो भी जाते हैं। क्यों भाई? संत की आंखें झुक गई, बोले कुत्ते मुझे